तो जैसा कि गाइस तुम लोगों को पता होगा कि मैंने चोरियां काफी दिन पहले ही छोड़ दी थी और इसलिए मैं काम की तलाश में मार्केट में इधर उधर घूम रहा था, तभी मेरे को एक शोरूम दिखाई देता है। वो अलग बात है, आज के 10 साल पहले मैंने चोरी सबसे पहले यही की थी। शाबाश बेटा। और यहीं पर मैं जॉब ढूंढने के लिए आ जाता हूँ, क्या पता कुछ मिल ही जाए यार। और मैं तभी शोरूम के मालिक से मिल लेता हूँ और वो मुझे साफ सफाई के लिए रख लेते हैं और मैं पूरी ईमानदारी से वहाँ पर साफ सफाई का काम करने लगता हूँ। और भाई ये देखो यार कितनी अच्छी बाइक है। लेकिन तभी वहाँ पर उस शोरूम का मैनेजर आ जाता है। अबे साले मैं बाहर जा रहा हूँ और जब मैं आऊँगा तब यहाँ की साफ सफाई पूरी हो जानी चाहिए। जिसके बाद मैं उनकी बात मान लेता हूँ और पूरे शोरूम की गाड़ियों पर स्टिकी बम लगा देता हूँ और उस सुपर बाइक को बाहर लाने के बाद वहाँ अच्छे से सफाई कर देता हूँ। कितनी अच्छी सफाई है यार। और तुरंत ही एयरपोर्ट पहुँचकर वहाँ से भाग लेता हूँ। लेकिन भाई ऐसा क्यों लग रहा है मैं पीछे कुछ भूल रहा हूँ। अच्छा हाँ यार, लाइक सब्सक्राइब कर दो।